जाएँगे तो आपको पुराने से पुराना उपनिषद उठाइए और वो जो कह रहा है उसको पी जाइए। वो क्या कह रहा है उसको समझिए, उसको जीवन में लाइए। वह काल जयी बातें हैं वहाँ। बिल्कुल पुराना होने पर भी उसमें जो नया है वो कहीं भी नहीं है। उनमें कुछ नया जोड़ने की आपको ज़रूरत ही नहीं है। वो नई सदैव से हैं और आगे भी रहेंगी। पुरातन से पुरातन है और नवीन से नवीन। आप जिसको नया कहते हैं वो नए-नए भ्रम होते हैं। एक्चुअल में जो आप समझ रहे हैं, आपने जो अपनी समझ बना रखी है कि ये नया है, ये नया, वो आपका सिर्फ़ और सिर्फ़ भ्रम है। सागर बहुत पुराना है, बुलबुलें नए-नए उठते रहते हैं।